एक आदमी के पास एक कुत्ता था जो हर समय उसके साथ रहता और उसकी हिफाजत करता। उसका एक बेटा था, लेकिन वो कभी अपने पिता का साथ नहीं देता था। एक दिन आदमी बहुत बीमार पड़ गया। बेटा तो दूर रहा, लेकिन कुत्ता दिन रात उसके पास बैठा रहा, भौंक भौंक कर मदद मंगवाई और आखिरकार उसके मालिक की जान बच गई। बेटे को तब एहसास हुआ कि एक जानवर ने जो किया वो खुद कभी नहीं कर सका। जानवर वफादार होते हैं, हमें उनकी कदर करनी चाहिए।